नमस्कार जीएसनाईन न्यूज मध्ये सिल्लोड तालुक्यातील हळदा या गावामध्ये जरंगे पाटील यांच्या तेरा जुलै दोन हजार चोवीस रोजी होणाऱ्या महासंवाद रॅलीसाठी लाखोच्या संख्येने उपस्थित राहावे प्रतिनिधी विनोद बगळे हळदा या नियोजनासाठी बुलंद छावा संघटनेचे पदाधिकारी तथा मराठा समन्वयक बुलंद छावाचे प्रदेश सचिव सुरेश वाकडे काका बुलंदावा प्रदेश कार्याध्यक्ष सतीश वेताळ पाटील प्राध्यापक चंद्रकांत भराट सर संजय ताडे सर संदीप जाधव राधाकृष्ण काकडे पाटील अनिल पालोदे विजय काकडे पाटील संजय नाकिरे संजय शेळके हळद येथील बुलंद छावाचे सिल्लोड सोयगाव तालुका अध्यक्ष विनोद बगळे पाटील तालुका उपाध्यक्ष कृष्णा मौजे पाटील तालुका कार्याध्यक्ष भगवान बगळे पाटील कृष्णा जाधव पाटील मराठा समन्वयक सुभाष जंजाळ पाटील मराठा समन्वय ओंकार बगळे आदींची उपस्थिती होते आहे त्याच्यामुळे आपण जे काही आपण जमलेले सर्व यांनी आपण सर्वांनी आपल्या आजूबाजूला आपल्या नातेवाईकांना फोन करून सांगा अरे बाबा एक दिवस आमच्यासाठी द्या जरा काही बाटल्यासाठी द्या कारण तो माणूस नमस्कार जीएस नाईन न्यूज मध्ये आपल्या सर्वांचं स्वागत आहे गावातील मुख्य रस्त्याचे प्रतिनिधी निलोफर शेख सिल्लोड तालुक्यातील बोरगाव सारवणे येथे करत त्रस्त बस चालक व गावातील नागरिक कित्येक दिवस अभावी न बनलेल्या रस्त्याची जीएस नाईन न्यूज चॅनलच्या माध्यमातून त्रस्त गावातील नागरिकांनी केली मागणी त्याप्रसंगी सलीम चौधरी ताज अहमद कुरेशी हमीद सौदागर बुडन जामदार मुनीर कुरैशी सदाम कुरैशी नासिर कुरैशी मुख्तार कुरैशी आबेद आदीन सह एस टी बस कर्मचारी उपस्थित होते हैं कुरैशी बोरगा सारवानी से लोकशाही पत्रकार संगठना का अध्यक्ष ये रोड के बारे में जो भी दिक्कत है उसकी जानकारी लेते हैं और उनको पूछते अपने ड्राइवर साहब मसला टकले गाड़ी के और कंडक्टर साहब मल्लेवर के और इनको दिक्कत कैसी होती है रोड के बारे में जाने आने के बारे में बताएंगे सर मैं अभी इधर कम से कम तीन साल से सर्विस कर रहा हूँ तो यहां से से रोड तो पूरा ख़राब ही चाहिए लेकिन ये जो मसला है भोरगांव का और घातखेड़ी के अंदर का ये रास्ता इतना ख़राब है कि इधर बहुत तकलीफ हो रही है ड्राइवर को गाड़ी चलाते वक्त गाड़ी रास्ते के बाजू में सड़क जाती है कीचड़ की वजह से पब्लिक पीछे खड़े रहती है तो उनके किसको कंधे में दर्द हो रहा है किसके कमरों में दर्द हो रहा है रास्ते में बहुत बड़े बड़े खड्डे हैं उसकी वजह से बुज़ुर्ग लोग जो जाते हैं उनको बहुत तकलीफ़ हो रही है ना उसमें हमें भी बहुत तकलीफ़ हो रही है क्योंकि हमारे को भी ड्यूटी करने के बाद में बहुत बॉडी में पेन होता है और ये मैं तो इस गांव से बहुत दिन से बोल रहा हूँ यहाँ के बुज़ुर्ग लोगों को कि भाई तुम जल्दी से जल्दी काम करो नहीं तो आपका जो सुविधा है देवाली एस टी महामंडल ने वो बंद हो जाएंगी और तुम्हारी परेशानी होगी हमारे को कुछ नहीं हम वो साइड से भी जा सकते हैं लेकिन ये गांव कनेक्टिंग में एक खातखेड़ा है या अपना बोरोनी सरोनी है यहाँ के लोग बहुत से अप डाउन करते है गाड़ी में हाँ अंदर ही मसला है, है स्कूल के, के, के बच्चे है, बच्चे है। बच्चे गाड़ी करना पड़ती। आ, बहुत बहुत तकलीफ है इस रोड पे तो बहुत जल्दी चल... गाड़ी तो कैंसिल होती है हमारे को सर ने बोला थे अगर गाड़ी अगर खराब हो गई टूट गई कुछ पाटे टूटते पीछे तो यहाँ गड्ढे में दो बार पाटे टूट गए हमारी गाड़ी यहाँ पे रखना पड़ता है बच्चों को स्कूल बहुत बहुत तकलीफ होती है लोग अभी गाँव में भी रस्ते पे गाड़िया खड़े करते थे ड्रायव्हर साहेब काय में रस्ता चांगला व्हायला पाहिजे गाडी चालवायला खूप त्रास होतो एक तर चिवळ रस्ता आहे सिंगल रस्ता असल्यामुळं गाडी फार परेशानी होती गाडी शिकल्यानंतर गाडी स्लिप मारती गाडी शिकवला स्लिप मारती त्याच्यामुळे गाडी कधी खराब होती धक्का लागण्याची दाट शक्यता असते

तीन घंटे में गाड़ी पहुंच जाती और अगर खराब हैस तरह हो हुई ना 4 घंटे लग जाते खराब सबसे ज्यादा दिक्कत कहां होती आपको सबसे ज्यादा दिक्कत या बोरवा में होती सबसे ज्यादा होती आगे से आपका क्लियर है नहीं उधर भी है तो लोनवाड़ी को भी तकलीफ है लोनवाड़ी का भी रास्ता ऐसे सेम है अच्छा। और इसके आगे और तुम गए तो अपने को इसके कोटनांदर के आगे भी वैसे रोड पूर्ण तकलीफ का रोड है लेकिन आप गाँव वाले बताया उनको उन्होंने बताया की भाई सर रोड अगर चिखल रहा है तो दूसरे साइड ऐसी चल जाना क्यूँकी गाड़ी के पार्ट है गाड़ी कभी खराब हो सकती दूसरी गाड़ी नहीं आ सकती हुआ है खराब हुई हो नहीं हमारी तो गाड़ी ये रोड पे हमेशा खराब होती, क्योंकि आ, गाड़ी गाड़ी रहती होती रहती है क्यूँकी रोड ही खराब का है उसकी गाड़ी हमेशा खराब होती रहती है हम कैसे तो भी पब्लिक को छोड़ने के लिए आते गाल आ, गाल आ, सरकार से आपके आपके क्या नहीं सरकार को और इस गांव के जो भी होंगे मुखिया इनको ये ये बताना चाहता हूँ कि जल्दी से जल्दी काम करिए तुम्हार को भी तकलीफ न हो हमारे को भी तकलीफ न हो पब्लिक को भी तकलीफ न हो ये हमारी तरफ से तुम्हारे को ये है अब गाँव वालों को क्या परेशानी होती है गाँव वालों से जानकारी लेंगे अब बात करते हैं लोगों से तो हमने बात कर चुके हैं अब बात करते हैं हम कर यहाँ के लोगों से कि इनका क्या कहना है इनको ये रोड के मामले में कितनी दिक्कतें आती है अपना नाम बताइए सलमान आपको रोड के मामले में क्या कहना है क्या आपको रोड बनना चाहिए तकलीफ यहाँ से बहुत तकलीफ हो रही है बारिश में ज्यादा तकलीफ होती है डेली डेली रेगुलर तकली देली, तकली देली, तो। पानी जब नलके हैल तो डेली परेशानी होती है कितने साल ऐसी कम से कम ऐसी तीन चार साल ऐसी सा। चाचा आपका नाम बताइए शेख बुजान शेख अमीर आपका क्या कहना है ये मोटरसाइकिल वाले गिर जाते होता बच्चे गिरते गाड़ी में कपड़े भर जाते बहुत तकलीफ हो जाती गाड़े सिलीप मारते मोटरसाइकिल ये रोड बनना चाहिए जल से जल और यहाँ पे ना बहुत तकलीफ है पानी के बाद में तो पूरा गाड़ियाँ भी स्लिप मारते हैं और बस भी क्या दो तीन दफ्फे बंद पड़ गए यहाँ पे, आगे पे। आगे रहा चलो